तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं। तो देखिए, मैं ये घर में लाइट लगाने के लिए आया हूँ। ये 7 बाई 7 mm का लाइट है और ये 7 वाट का है और 3 लाइट लगेगा एक ही जगह। ये स्पॉट लाइट है। मैं इसका कनेक्शन करता हूँ, तो आप वीडियो देखिए लास्ट तक। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, फॉलो एंड सब्सक्राइब करना नहीं भूलें और इसी तरह काम देखने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को फॉलो करें। आपको फुल वीडियो मेरे यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगी। अगर कोई सजेशन हो तो कमेंट में बता सकते हैं। आपका सजेशन मेरे लिए महत्वपूर्ण है। बाय बाय।